السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه فإذا بلغ فليزوجه فإن بلغ ولم يزوجه وأصاب اسمه فإثمه على أبيه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. محترم حضرات، نوجوان ساتھیوں، بھائیوں، بزرگوں اور پردے میں بیٹھی ہوئی میری ماؤں اور بہنوں، وقت بہت کم ہے اور اصل بیان ہم سب کے بڑے اور حضرت باسکندی رحمت اللہ علیہ کے بڑے ہی محبوب خلیفہ حضرت مولانا شمس الدین صاحب دامت برکاتہم کا ہونا ہے. حضرت کی بات سے پہلے انتہائی اختصار کے ساتھ بہت کم ٹائم میں دو تین باتیں مجھے آپ حضرات سے عرض کرنی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ شیلانگ جیسی جگہ میں حفظ کا مدرسہ قائم کر کے آپ حضرات نے اپنے مکمل دیندار ہونے کا اور قرآن کریم کے ساتھ بہترین تعلق رکھنے کا ثبوت پیش کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ حضرات کے اس جذبے کو قبول فرمائے اور مدرسے کو اللہ تعالی دن دونی رات چوگونی ترقی عطا فرمائے. جن بچوں نے قرآن کریم کا حفظ کمپلیٹ کیا، مکمل کیا، اللہ تبارک و تعالی ان بچوں کو، ان کے والدین کو، ان کے رشتہ داروں کو اور ان کے ساتھ تعلق رکھنے والوں کو، ان کو پڑھانے والے ان کے اساتذہ کو اللہ تبارک و تعالی اپنی شایہ نشان بدلہ نصیب فرمائے. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، قرآن کریم کے ساتھ تعلق رکھنا اور قرآن کریم کے ساتھ محبت کرنا کئی طرح سے ہوتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ بندہ قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہو، قرآن کریم کو سمجھتا ہو اور قرآن کریم کو سمجھ کر اس پر عمل کرتا ہو. یہ سب سے اعلیٰ درجے کا تعلق اور قرآن کے ساتھ لگاؤ اور محبت کی بات ہے. جن کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے، قرآن کریم کو بہترین طریقے سے پڑھنے لگے. حدیث میں آیا ہے الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ، جو قرآن کو صحیح طور پر پڑھتا ہے، بڑھیا سے پڑھتا ہے، مرنے کے بعد جنت کے اندر بڑے بڑے فرشتوں کو جو مقام ملے گا، جنت کا جو اعلیٰ اور بہترین کوالٹی والا درجہ ملے گا، قرآن پڑھنے والوں کو بھی وہی درجہ نصیب ہوگا، وہی جنت ان کو نصیب ہوگی. جو آدمی قرآن کو خدا نخواستہ پڑھ نہیں سکتا یا پڑھ سکتا ہے لیکن روانگی کے ساتھ اور حروف اور الفاظ کی مکمل طور پہ ادائیگی کے ساتھ نہیں پڑھ سکتا، بچپن میں پڑھا تھا
फिर बाद में कुरान के साथ लगाव नहीं रहा, अब वो कुरान को पढ़ता है लेकिन पढ़ने में परेशानी होती है, तकलीफ होती है, दुश्वारी होती है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसी रिवायत का बाद वाला हिस्सा और टुकड़ा है, वल्लदी यकरउल कुरान व यतताअउ फी व हुवा अलैहि शाक्कुन लहू अजरान, कि एक बंदा अगर कुरान को पढ़ता है लेकिन रवानगी के साथ, सेहत के साथ कुरान को नहीं पढ़ सकता, बल्कि कुरान को पढ़ने में परेशानियों का सामना करना पड़ता है, रुक रुक कर अटक अटक कर वो कुरान की तिलावत करता है, वहुवा अलैहि शाक, बड़ी परेशानी होती है, कुर्बान जाइए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आपने फरमाया, इस तरह से कुरान पढ़ने वाले को डबल नेकी और डबल सवाब मिलेगा। एक तो कुरान पढ़ने का सवाब और एक कष्ट को, मुसीबत को, परेशानी को बर्दाश्त करने का सवाब। इसलिए कुरान बहरहाल हर मुसलमान के दिल में, बल्कि आगे बढ़कर कहना चाहिए दुनिया के तमाम इंसानों के दिल में कुरान रचना बसना रहना चाहिए, रचकर बसकर जमकर रहना चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको कुरान वाला बना दे। और कुरान पढ़ने के बाद ये मकाम और मर्तबा मिलना, ये तो अपनी जगह पर है, लेकिन तजर्बात की रोशनी में ये बात बिल्कुल यकीनी तौर पर कही जा सकती है कि एक बंदा अगर उसके दिल में सिर्फ कुरान की मोहब्बत पाई जाए और खुदा न खास्ता वो कुरान को पढ़ना ना जानता हो, तो इतनी बात जरूर है कि इंशाअल्लाह ईमान पर खात्मा और ईमान पर मौत नसीब होगी। अटल बिहारी वाजपेयी जिस वक्त इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे, उनके जमाने में बीजेपी के इसी पार्टी से राज्यसभा का एक एमपी होता था, सिकंदर बख्त साहब, आप लोगों ने नाम सुना होगा, बढ़िया से सुना होगा। उनका हाल ये था कि उनकी वाइफ एक गैर मुस्लिम औरत थी, उनके घर में जो बच्चे बच्चियां थी उनका नाम भी सबका गैर इस्लामी था, घर के अंदर बाजाबता मूर्ति की पूजा होती थी, मंदिर बना हुआ था। लेकिन जब उनकी मौत हुई तो बतलाया गया कि मौत इस हालत में हुई कि अपने हाथ से टेप रिकॉर्ड का जमाना था, यासीन शरीफ की कैसेट को लगाया और यासीन शरीफ की तिलावत सुनते सुनते उनकी मौत हुई। आपके शहर में एक बहुत बड़े आलिम और बहुत बड़े दाई तशरीफ लाए, हजरत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब दामद बरकातुहुम, उन्होंने खुद बतलाया, उन्होंने खुद लिखा। मैंने आज भी हाफिज फैयाज साहब जो है उनको वो उनका पर्चा अरमगान दिया, उसमें भी ये वाकया लिखा हुआ है, नाम नहीं लिखा है लेकिन मैंने तहकीक की थी तो बतलाया गया था कि ये सिकंदर बख्त साहब का वाकया है। तहकीक की मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब ने कि एक शख्स इतना बड़ा फासिको फाजिर, और उनके फासिक और फाजिर होने की इंतहा ये थी कि एक मरतबा पुरानी दिल्ली के कुछ मुसलमान उनके घर में आए और आकर उन्होंने अपने मोहल्ले या समाज के किसी काम को उनके सामने रखा तो उन्होंने ये कहा था कि आप हजरात शायद मुझको मुसलमान समझकर और ये काम लेकर मेरे पास आए हैं, मैं मुसलमानों का काम नहीं करता हूं। इससे ऐसा लगता है कि अल्लाह ही बेहतर जानता है कि वो मुसलमान था या नहीं था, लेकिन बहरहाल हम किसी को गैर मुस्लिम नहीं कह सकते, यह हमारा काम नहीं है, हो सकता है अंदर से वो मुसलमान हो। हजरत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब के दिल में ये बात आई, ये ख्याल आया कि ये शख्स इतना बड़ा फासिको फाजिर था, घर में मूर्ति की पूजा, वाइफ गैर मुस्लिम, बच्चे बच्चियां सब गैर मुस्लिम, लेकिन इतनी मुबारक मौत इसकी कोई वजह और कारण है क्या? तो उनके चचाजात भाई से मुलाकात की और वजह मालूम की तो उन्होंने बतलाया कि मौलाना साहब सिकंदर बख्त साहब के अंदर कोई नेकी हो मुझे तो ख्याल नहीं। अलबत्ता एक वाकया मुझे याद आता है, उनकी बहन की शादी का मसला था, अपनी माँ के साथ दिल्ली के किसी बड़े दुकान में वो कपड़े खरीदने के लिए गए थे। जब शादी के सारे कपड़े खरीद लिए तो माँ ने कहा कि बेटा तुम्हारी बहन को जहेज में मैंने एक कुरान देने का भी प्लान बनाया है, कुरान के ऊपर एक कपड़ा चाहिए, एक कवर चाहिए, उसके लिए भी कपड़ा ले लो। उन्होंने दुकानदार से कहा,
दुकानदार ने उस जमाने के हिसाब से 20 रुपये मीटर का कपड़ा लाकर दिया। सिकंदर बख्त साहब ने कपड़े को अपने हाथ में लिया और पूछा कि ये के रुपया मीटर है। दुकानदार ने कहा कि ये 20 रुपये मीटर है, कुरान के ऊपर कवर लगाने के लिए ये अच्छा है, ज्यादा दामी और ज्यादा कीमती कपड़ा लेने की कोई खास वजह नहीं है। मेरे नौजवान साथियों, भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, कभी कभी कबूलियत का वक्त होता है, मुबारक घड़ी होती है। सिकंदर बख्त साहब ने उस कपड़े को अपने हाथ में लिया और जोर से उसको फेंका और ये कहा कि सेठ साहब, आपको शर्म नहीं आती? ये मेरी बहन जो दुल्हन बनने जा रही है, इनके लिए मैंने 500 रुपए मीटर का कपड़ा खरीदा और मैं अपने अल्लाह के कलाम के लिए, अल्लाह की किताब के लिए 20 रुपए मीटर का कपड़ा खरीदूंगा? ये कभी नहीं हो सकता है। आपकी दुकान में सबसे कीमती जो कपड़ा है वो आप मेरे अल्लाह के कलाम के लिए लाकर दीजिए। चुनांचे 700 रुपए मीटर का कपड़ा खरीदा और 4 मीटर कपड़ा खरीद कर 8-10 कवर एक साथ बनवा दिया ताकि एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा कवर काम में आता रहे। मैं ये सिर्फ इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि जिनके दिल में कुरान की मोहब्बत होती है, जिनका कुरान के साथ संपर्क और ताल्लुक होता है, यकीनन उनका खात्मा, उनकी मौत अल्लाह की जात पर यकीन रखिए, इंशाअल्लाह जरूर भी जरूर ईमान पर खात्मा नसीब होगा। अल्लाह तबारक व ताला हम सबके दिलों में कुरान की मोहब्बत को पैदा कर दे। 5 बच्चों ने कुरान करीम का हिफ्ज मुकम्मल किया। आज इंशाअल्लाह उन बच्चों की, 6 बच्चों ने दस्तारबंदी होगी, पगड़ी दिया जाएगा, बड़े मुबारकबादी के मुस्तहिक है वो सब के सब। कुरान करीम को याद करना, कुरान करीम की हिफाजत करना वक्त नहीं, वरना मैं आप हजरात के सामने ये बतलाता कि मुसलमानों ने कुरान करीम पर किस किस तरह से मेहनत किया और किस तरीके से मुसलमानों ने कुरान करीम को अपने सीने में महफूज रखा। मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह का खास फजल है, आज हमारे और आपके पास मौका है अपने बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाने का। याद रखिए, कुरान करीम का हाफिज बनाएंगे दुनिया का भी फायदा है और आखिरत का तो फायदा है ही। आप हजरात आखिरत का फायदा बारहा सुन चुके होंगे। मशहूर रिवायत है कि जो बच्चा कुरान करीम को याद करता है और उस पर अमल करता है तो उसके माँ बाप को कयामत के दिन ताज पहनाया जाएगा और जिस ताज की रोशनी, जिस ताज का नूर सूरज और चांद से भी ज्यादा होगा। जो बच्चा कुरान करीम को याद कर लेता है उनके खानदान के कम 10 ऐसे लोगों को उनके लिए सिफारिश का हक दिया जाता है जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुका था, यानी जो अपने बुरे आमाल की वजह से जहन्नम का मुस्तहिक हो गया था। हाफिज बच्चा अपने जहन्नमी रिश्तेदारों के लिए सिफारिश करेगा और उनकी सिफारिश की वजह से अल्लाह ताला उनके रिश्तेदारों को जहन्नम से निकाल कर और जन्नत में दाखिल फरमाएगा। ये सारी नेकियां और ये सारी जो फजीलतें हैं ये तो आखिरत की है, इस दुनिया में हमको और आपको कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा? आप हजरात शिलोंग में रहते हैं जहां आम तौर पर इंग्लिश मीडियम स्कूल है। मैं आपको बतलाऊं, आज से कई साल पहले भटकल कर्नाटक का एक मशहूर सिटी और शहर, वहां के एक इंटरनेशनल आलिम है हजरत मौलाना इलियास नदवी भटकली साहब दामद बरकातहू, बड़ा अच्छा लिखते हैं, बड़ा अच्छा बोलते हैं, हजरत अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह के खास तरबियत याफ्ता उलमा में से हैं। उन्होंने एक मरतबा लिखा था, मैंने खुद पढ़ा था, वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तशरीफ लाए और वहाँ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का एक ब्रांच स्टाफ एकेडमिक कॉलेज है, उस कॉलेज के डायरेक्टर थे जनाब डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब। उनके घर में मेहमान बने, रात में खाना वगैरह से फारिग होने के बाद कुछ बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ। मौलाना इलियास नदवी साहब दामद बरकातहू ने उनसे पूछा कि सर आपके बच्चे कितने हैं? कहा मेरे 2 बच्चे हैं, एक लड़का यूके में पढ़ रहा है और एक लड़का यहीं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है। आप हजरात शिलोंग में रहते हैं, शिलोंग जैसे हसास शहर में रहते हैं, उस हिसाब से मैं ये वाकया आप लोगों को सुना रहा हूँ। हजरत ने फरमाया कि आपके बच्चे यूके में जो पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं? बतलाया कि फलां कोर्स पढ़ रहा है और साथ में ये भी बतलाया कि अपने कोर्स के सारे काम को कंप्लीट करने के बाद
होमवर्क से फारिग होने के बाद जब रात को सोने के लिए मेरा बेटा बिस्तर पर जाता है, बिस्तर पर जाने से पहले कुरान करीम की दो चार आयतों को याद करता है और वहां से नेट के जरिया अपनी माँ को कुरान का सबक सुनाता है, उसके बाद जाकर सोता है। इंशाल्लाह चंद हफ्तों या चंद महीनों के बाद मेरा बच्चा कुरान का पूरा हाफिज हो जाएगा। उन्होंने फरमाया कि मेरा छोटा लड़का अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर है और यहाँ पढ़ाई कर रहा है और उसके साथ साथ कुरान को भी याद कर रहा है। फिर कहा कि फला प्रोफेसर साहब के लड़के वो भी हाफिज बन रहे हैं, फला लेक्चरर का लड़का वो भी हाफिज बन रहा है। कई लोगों के लड़कों का नाम गिनवाया। मौलाना इलियास नदवी दामद बरकात तो हमने कहा कि सर ये किसी यूनिवर्सिटी की आप बात कर रहे हैं या मदरसे की बात कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि यहाँ तो हिफ्ज ही की तालीम होती है। डायरेक्टर साहब ने कहा कि असल में मौलाना साहब बात यह है कि हमारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो हार्ड कोर्स है जैसे मेडिकल डिपार्टमेंट या इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह, इन कोर्स के लिए इंट्रेंस में जो मुसलमान बच्चे शरीक होते हैं और टेस्ट में शरीक होते हैं और सिर्फ अपनी मेरिट के बलबूते पर, कोई रिश्वत नहीं, कोई पैसा नहीं, अपनी सलाहियत की बुनियाद पर जो बच्चे सिलेक्ट होकर आते हैं, हम लोगों ने उनके घर का और उनका बैकग्राउंड जाकर, उनके घर में गांव में जाकर मालूम किया कि ये कौन बच्चे हैं, इनके गार्जियन कितने पढ़े लिखे हैं कि ये बच्चा अपनी मेरिट की बुनियाद पर, अपनी पढ़ाई और सलाहियत की बुनियाद पर इतना हार्ड कोर्स आसानी के साथ पास कर रहा है, आखिर इसके पीछे क्या माजरा है। डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने बतलाया, डायरेक्टर साहब ने, कि जब हम लोगों ने सर्वे किया इनके घरानों का तो पता चला कि इस तरह के स्टूडेंट मैक्सिमम बिल्कुल ये लोअर क्लास फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, बिल्कुल नीचे दर्जे के लोगों से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन उनका कमाल यह है कि स्कूल के लाइफ में, कॉलेज के लाइफ में, प्राइमरी मिडिल हाई स्कूल के जमाने में वो स्कूल में भी जाता था और उसके साथ साथ वो कुरान भी याद करता था। जो बच्चा कुरान का हाफिज हो जाता है, अल्लाह ताला ऑटोमेटिकली उसके दिमाग की सलाहियत को, मेमोराइजेशन पावर को, याददाश्त की कुव्वत को अल्लाह ताला बढ़ा देता है और हार्ड से हार्ड किताब और कोर्स को याद रखना उसके लिए बड़ा आसान हो जाता है। ये वजह है इन स्टूडेंट और इन बच्चों की कामयाबी की। डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने आगे बढ़कर बतलाया कि मौलाना साहब आप यकीन जानिए अगर गैर मुस्लिमों को पता चल जाए कि कुरान याद करने से मेडिकल में आसानी से दाखिला हो जाता है, इंजीनियरिंग में आसानी से दाखिला हो जाता है, आईएएस या आईपीएस वगैरह के लिए आसानी से बच्चा पास हो जाता है, वो गैर मुस्लिम भी चाहे ईमान लाए या ना लाए लेकिन अपने बच्चे को कुरान का हाफिज बनाएगा सिर्फ इस लालच में कि मेरा बच्चा भी डॉक्टर बन जाएगा, इंजीनियर बन जाएगा। मेरे नौजवान साथियों, और ये सिर्फ कोई कहने की बात नहीं है, आज पूरी दुनिया में, पूरे इंडिया में, हम इंडिया में रहते हैं, इंडिया की बात करते हैं, जगह जगह पर आप हैदराबाद साउथ में चले जाइए, बीदर, ये जो कर्नाटक का एक मशहूर सिटी शाहीन इंटरनेशनल, आपके मोबाइल में आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब हमारे हुजाई में बार बार तशरीफ लाए, हमारे हुजाई के कई लोग वहां कर गए और अल्हम्दुलिल्लाह वहां जाने के बाद दो काम हुजाई में भी हम लोगों ने शुरू किया। हजरत मुहद्दिस साहब मौलाना शमसुद्दीन साहब ज्यादा डिटेल से बतलाएंगे। एक काम ये कि वहां जो इंग्लिश मीडियम स्कूल चल रहा है मिट्टिक तक, उस इंग्लिश मीडियम स्कूल के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों को सिलेक्ट करके वो अपना स्कूल का भी कोर्स कर रहा है और उसके साथ साथ कुरान भी याद कर रहा है। तकरीबन 4-5 साल से ये सिलसिला शुरू हुआ। इस तरह का बच्चा वहाँ अजमल सुपर 40 है, उसमें जाकर दाखिला लेते हैं, एडमिशन लेते हैं और अल्लाह का करम है कि इन साल ये 2021 के अंदर 80 लड़कों ने मेडिकल में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी हासिल करके और उन्होंने मेडिकल में पढ़ाई शुरू कर दिया है। 80 लड़के, उसमें से कुछ उपास भी है। इसी तरीके से अभी नया नया एक प्रोग्राम और बनाया गया कि पुराने करीम का हाफिज अगर उसकी उम्र 14 साल से नीचे है, अंडर 14 है, तो ऐसे बच्चों के लिए
पांच साल का एक कोर्स बनाया गया और पांच साल में उनके ऊपर मेहनत की जाएगी, कुरान पर भी मेहनत होगी और उसके साथ साथ स्कूल के कोर्स पर, और पांच साल में इंशाल्लाह 12 तक उनको पहुंचाना है और उसके साथ साथ नीट की भी तैयारी करवाना है। अल्लाह ने चाहा तो कुछ सालों के बाद इंशाल्लाह टोपी दाढ़ी वाले भी बहुत से डॉक्टर आपको मिलेंगे, टोपी दाढ़ी वाले भी SPDC इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। अल्लाह ताला इस ख्वाब को पूरा करे। आप हजरात को मैं मुबारकबादी देता हूँ कि आपने अपने शहर के अंदर हिफ्ज का मदरसा कायम किया। हाफिज बन जाने के बाद दो सिलसिला या दो सूरत रह जाती है। अगर आप आलिम बनाना चाहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे अच्छे इदारों के उलमा यहाँ तशरीफ लाते हैं, जहाँ भी हो अपने बच्चों को भेज कर आलिम बनाइए, दाई बनाइए और अपने बच्चे का सही गार्जियन होने का, दीनदार गार्जियन होने का आप हजरात सबूत पेश कीजिए। और अगर ये नहीं करते हैं तो कम से कम इतना तो जरूर कीजिए कि हाफिज हो जाने के बाद उन बच्चों को इस तरह के स्कूल में जाकर एडमिशन दिलाइए ताकि उसका हिफ्ज भी बाकी रहे और हिफ्ज के साथ साथ वो स्कूल और कॉलेज का भी कोर्स मुकम्मल करे, कंप्लीट करे और एक दिन वो आगे जाकर इस्लाम का, मुसलमानों का एक बड़ा इंसान बनकर सामने आए जिसके दिल में हुकूमत की खिदमत के साथ साथ इस्लाम का भी दर्द हो, मुसलमानों का भी दर्द हो, समाज के लिए भी काम करता हो और हुकूमत के साथ भी सही तौर पर वो खिदमत अंजाम दे रहा हो। इंशाल्लाह इस सिलसिले में आप हजरात सोचेंगे, गौर करेंगे, आगे बढ़ेंगे। आप सबके सब फिक्रमंद भी है और अच्छे साथी है, दीन का दर्द भी आपके अंदर है। आखिर में मैं अपनी बात आप हजरात के सामने ये कहकर खत्म करूंगा कि मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह तबारक व तआला का खास करम है कि शिलोंग जैसे शहर में रहकर भी आप हजरात दीन की फिक्र रखते हैं, दीन की फिक्र रखते हैं, लेकिन हालात जिस तरह से बदल रहे हैं, हालात जिस तरह से बदल रहे हैं, पूरे मुल्क का सिचुएशन और पूरे मुल्क की जो हालत जिस तरह से तब्दील होती जा रही है, अल्लाह ही बेहतर जानता है पांच साल, दस साल, बीस साल के बाद इस मुल्क में इस्लाम का क्या होगा, मुसलमानों का क्या होगा। हमको और आपको तो ये यकीन है, यकीनन मुसलमान है, इस हिसाब से 100% यकीन है कि जिस मुल्क में हमारे बुजुर्गों ने इस्लाम के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी, जिस मुल्क को आजाद कराने के लिए हमारे बुजुर्गों ने, हमारे असलाफ ने, हमारे बड़ों ने अपने तन मन धन की बाजी लगा दी, अपनी जान को अल्लाह के हवाले कर दिया, जाने गवा दी और खून पसीने को एक कर दिया, इंशाअल्लाह इस मुल्क में इस्लाम कयामत तक जिंदा रहेगा, मुसलमान कयामत तक सुरखुरू रहेंगे। लेकिन बहरहाल हम और आप सब के सब इंसान हैं, हालात को देखकर कभी कभी फिक्रमंदी आ जाती है। जिस तरह से हालात बदल रहे हैं, ऐसे हालात में खास तौर पे हमारी और आपकी एक बड़ी जिम्मेदारी जो हम पर और आप पर आयद होती है वो ये है कि जिस तरह से हम अपनी फिक्र करते हैं, अपने दीन की फिक्र करते हैं, अल्लाह के वास्ते अपने नस्ल के दीन की फिक्र कीजिए, अपनी औलाद को दीनदार बनाने की फिक्र कीजिए। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने औलाद की फिक्र करने का एक वाकया बहुत ही निराले अंदाज में बयान किया है। एक नबी गुजरे हैं, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम वो नबी थे, उनके अब्बा हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम भी नबी थे, उनके चचा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी नबी थे, उनके दादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी नबी थे, उनका लड़का हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी नबी थे। नबियों का खानदान है, नबियों का घराना है, लेकिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त जब करीब आया तो उन्होंने अपनी औलाद को जमा किया। कुरान कहता है अम कुंतुम शुहदा इद हजर याकूब अल मौत, ऐ मुसलमानों, ऐ ईमान वालों, क्या तुम मौजूद थे जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त आया, क्या वाकया पेश आया, तुमको पता है। इद हजर याकूब अल मौत इद काल अली बनी ही माता अबून अमी बादी, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी मौत के वक्त मरने से पहले औलाद को जमा किया और ये नहीं कहा
ऐ मेरे बेटे, मैं तो इस दुनिया से मर के चला जाऊंगा, मेरे नाम पर इतना प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, इतनी जमीन है, इतनी जायदाद है, इतने फ्लैट्स है या इतनी बिल्डिंगे है, कोई वसीयत नहीं की, इन बातों को बयान नहीं किया, बल्कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लड़कों से कहा, ऐ मेरे बेटे, मैं जिंदा था, मैं नमाज के लिए अगर जाता था तुमको उंगली पकड़कर मस्जिद में लेकर जाता था, अगर मैं कभी सदका खैरात करता था अपने हाथ से भी करता था, और तुम्हारे हाथ में पैसा देकर तुम्हारे हाथ से खैरात कराता था ताकि तुम्हारे अंदर भी ये फिक्र पैदा हो जाए, लेकिन अब तो मेरी मौत का वक्त आ गया, मैं तो इस दुनिया से मर के चला जाऊंगा, अब तुमको नमाज के वक्त कोई उठाने वाला नहीं होगा, तुमको दान खैरात करने के लिए हुक्म देने वाला कोई नहीं होगा, बताओ मेरे मरने के बाद तुम लोग क्या करोगे, मेरे मरने के बाद तुम किसकी इबादत करोगे, क्या उसी अल्लाह की इबादत करोगे जिस अल्लाह की इबादत मैं किया करता था, या मेरी मौत के बाद तुम इस अल्लाह को छोड़कर किसी और की तरफ झुक जाओगे, देवी दुर्गा के सामने जाकर अपना सर टेकोगे, किसी मूर्ति के सामने जाकर पूजा करोगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद से जब ये सवाल किया तो उनकी औलाद नबियों के खानदान के सब लोग थे, सब ने एक जबान होकर कहा, नाबुदु इलाह का व इलाह आबाई का इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक इलाह वाहिदा, सब ने एक जबान होकर कहा कि ऐ मेरे अब्बा जान, ऐ मेरे दादा जान, आपकी जिंदगी में जिस तरह से हमने एक अल्लाह की इबादत की, हजरत इब्राहिम इसहाक इस्माइल अलैहिस्सलाम के अल्लाह की इबादत की, आपकी वफात के बाद भी हम उसी अल्लाह की इबादत करेंगे। मेरे भाइयों, ये वाकया आज की इस मजलिस में मेरी माँ और मेरी बहनों, ये वाकया आप लोगों को सुनाने का सिर्फ और सिर्फ ये मकसद है कि हमारी जो नस्ल है, हालात जिस तरह से बदल रहे हैं, इंटरनेट का जमाना और आम तौर पर फैशन हो गया है, शराब नशाखोरी की आदत आम तौर पर जवानों में पैदा हो रही है, उरियानियत नंगापन पूरी दुनिया के अंदर आम होती जा रही है, ऐसे हालात में जिस तरह से हमने अपने ईमान की फिक्र की, हम अपने बच्चों के ईमान की फिक्र करें, हम अपनी औलाद के ईमान की फिक्र करें, वरना बाप अगर नमाजी है, पांचों वक्त बल्कि तहज्जुद गुजार है, बाप अगर तबलीग में जाता है, पूरा वक्त उन्होंने वक्फ कर दिया है तबलीग के लिए, दावत के लिए, अपने बच्चे की फिक्र नहीं की, अपनी औलाद की फिक्र नहीं की, हजरात उलमाए किराम की मौजूदगी में मैं कसम खाकर कह सकता हूं कि उनका जन्नत में जाना शायद मुश्किल हो जाएगा। अपनी औलाद की फिक्र कीजिए, औलाद कहां जा रही है, इस मुल्क में हमको जिंदा रहना है, इस्लाम के साथ जिंदा रहना है, इस्लामियत के साथ जिंदा रहना है, नवाफिल के साथ जिंदा रहना है, फर्ज तो अदा करना ही करना है, नवाफिल पर भी अगर आ जाता है, यह हमारी और आपकी बड़ी बदकिस्मती होगी, हमारे और आपके लिए शर्म से डूब मरने का मकाम होगा। शिलोंग शहर के अंदर मुख्तलिफ जगहों से आप हजरात आए हैं सिर्फ इसलिए कि हलाल कमाई करें, हलाल कमाई के लिए यहां जमा हुए हैं। अगर आप हराम खाना चाहते, अपने घर में भी हराम खाना मिल सकता है, अपने वतन में भी हराम तरीके से माल मिल सकता है, अपने माँ बाप को, भाई बहन को, रिश्तेदार को छोड़कर यहां आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यह है कि अपनी दीनदारी को बाकी रखते हुए हलाल तरीके से कमाई करेंगे और उसके हलाल तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। आप अपनी जिंदगी की और अपने ईमान की जिस तरह से फिक्र कर रहे हैं, अपनी औलाद के ईमान की भी फिक्र कीजिए, मकातिब का जाल बिछाइए, मकतब का मजबूत निजाम कायम कीजिए। हजरत तशरीफ ला चुके हैं, मैं अपनी बात इन्हीं बातों पर खत्म कर दुआ करते हैं हम सब के सब, अल्लाह ताला इस मदरसे को और मदरसे से फारिग होने वाले हुफाज को, उनके असातिज़ा को, उनके असातिज़ा और बच्चों के साथ ताल्लुक रखने वाले आप सभी हजरात को अल्लाह ताला बेहतरीन बदला अता फरमाए। हम अपनी तरफ से बेहतरीन और खूब खूब मुबारकबादी पेश करते हैं, आज का ये प्रोग्राम अल्लाह कबूल फरमाए और अल्लाह तबारक व ताला हम सबको जब तक जिंदा रखे, इस्लाम पर जिंदा रखे, जब हमारा और आपका खात्मा हो तो जबान पर कलमे तय्यिबा ला इलाह इल्लल्लाह ईमान के ऊपर हमारा और आपका खात्मा नसीब हो। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।